हेलो व्यूअर्स। सूखी खांसी का इलाज कैसे करें, आज हम इस विषय पर बात करेंगे। इससे पहले कि हम इस टॉपिक पर आगे बढ़ें, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें, और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करना। सूखी खांसी का इलाज। सूखी खांसी होना एक आम समस्या है और कई बार तो यह कई कई महीनों तक लगातार चलती रहती है, जिससे कि कई अन्य रोग होने की संभावना भी बनी रहती है। बाबा रामदेव जी ने सूखी खांसी के लिए पक्का इलाज बताया है, तो चलिए यह उपचार जान लेते हैं। सूखी खांसी का उपचार। सामग्री: दिव्य शीतोपलादी चूर्ण 50 ग्राम, दिव्य अभ्रक भस्म 5 ग्राम, दिव्य टंकण भस्म 10 ग्राम, दिव्य गोदंती भस्म 5 ग्राम। ये सभी औषधियाँ आपको किसी भी पतंजलि स्टोर पर आराम से मिल जाएंगी। इन सभी औषधियों को अच्छे से मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद 60 पुड़िया बनाकर रख लें। इनमें से एक एक पुड़िया सुबह शाम खाना खाने से आधा घंटा पहले शहद मलाई या फिर पानी के साथ लें। इसके अलावा दिव्य लक्ष्मी विलास रस 40 ग्राम, दिव्य त्रिभुवन कीर्ति रस 40 ग्राम। इन दोनों में से भी एक एक गोली सुबह शाम खाना खाने के बाद गुनगुने पानी के साथ लें। इस चिकित्सा को अपनाकर सूखी खांसी को जड़ से खत्म किया जा सकता है। आशा है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए प्लीज़ हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, हेल्दी लाइफस्टाइल। और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.thehealthylifestyle.in पर भी विजिट कर सकते हैं। धन्यवाद।